हे गाइस, वेलकम टू रिसोर्स पॉइंट। माई सेल्फ ऋषिका। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं वीज़ा नाइस की करंट अफेयर्स जो हमारी अप्रैल मंथ की चल रही है। तो इसमें हम लोग काफ़ी लेसन्स देख चुके हैं। पॉलिटी, इंटरनेशनल रिलेशन और इकोनॉमी की फर्स्ट लेसन आ चुकी है। तो जितनी भी लेसन यहाँ पे कंप्लीट हुई है उन सारी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाती है, तो वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। चलिए आज हम लोग न्यू टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो कि है वेज एंड मीन्स एडवांसेस। लास्ट लेसन में मैं स्मॉल फाइनेंस बैंक तक आपका कंप्लीट कराई थी, तो मेक श्योर कि आप लोग यहाँ तक देख चुके होंगे। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग फोर्थ टॉपिक से। तो चलिए आज के लेसन देखते हैं। तो यहाँ नेक्स्ट टॉपिक है वेज एंड मीन्स एडवांसेस। तो वेज एंड मीन्स एडवांटेज न्यूज़ में क्यों, एडवांसेस न्यूज़ में क्यों थी, फिर उसके बाद इसकी मीनिंग समझेंगे। आरबीआई जो है यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ कंसल्ट करके ये डिसाइड की है कि जो वेज एंड मीन्स एडवांसेस की जो लिमिट है ना, वो भी आपका फिनेंशियल ईयर 2019-20 के लिए, यानी कि अप्रैल से सितंबर 2019 तक के लिए, तो ये आपका 75,000 करोड़ होगा। यानी कि लिमिट यहाँ पे लगा दी गई है वेज एंड मीन्स के लिए, और ये भी डिफाइन कर दिया गया है। तो अब वेज एंड मीन्स एडवांसेस के बारे में समझते हैं। जो वेज एंड मीन्स एडवांसेस स्कीम है ये 1997 में आया था। और यहाँ पे जो भी टेम्प्रेरी मिसमैच हो जाता है ना, यानी कि आप सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के आप देखोगे कि एक साल में जो भी इन्होंने रिसिप्ट की है और जो भी पेमेंट की है, यानी कि जो भी इनका रेवेन्यू है और जो भी एक्सपेंडिचर है, उनके बीच में अगर मिसमैच हो जाता है ना, तो ये टेम्प्रेरी बेसिस पे जो है ना इस चीज़ को यहाँ पे मीट करता है। यानी कि जो मिसमैच हो जाती है उसको वापस से बैलेंस करने के लिए यहाँ पे वेज एंड मीन्स एडवांसेस के थ्रू जो है पैसा लिया जाता है, और उसके बाद इस जो पेपर शीट होती है ना उसको यहाँ पे जो है इक्वल कर दिया जाता है। यानी जो रिसिप्ट और पेमेंट में जो प्रॉब्लम हो जाती है सेंट्रल और गवर्नमेंट के साथ, तो ये आपका आरबीआई जो है इसकी भरपाई करता है। भरपाई कहने का मतलब कि आरबीआई से ही यहाँ पे आपका डायरेक्टली पैसा लिया जाता है। 75,000 करोड़ जो है एक साल में रखा गया है। तो यहाँ पे आपका रखने कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए कि आपके पास 1000 है, और 1000 में क्या हो गया कि आपका जो रिसिप्ट है, यानी कि आपने घर से 1000 लिया, लेकिन आपका एक्सपेंडिचर कितना हो गया, तो 2000 हो गया। तो एक महीना में आपका 1000 तो है, आप कहीं से कर्जा लिए हो, तो 1000 जो कहीं से कर्जा लिए हो तो उसको भी आपको रिजॉल्व करना होगा। तो कर्जा लिए हो तो उससे क्या होगा कि आप जो है घर से और 1000 मांगोगे, और घर से जो 1000 मांगोगे जिससे भी कर्जा लिए हो उसको 1000 दे दोगे। यानी कि जो आपका मिसमैच हो गया था रिसिप्ट और आपका एक्सपेंडिचर का, तो वो यहाँ पे अब फिर से बैलेंस्ड हो गया है। तो इस चीज़ को बैलेंस किया जाता है जो भी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की होती है। वेज एंड मीन्स एडवांसेस सिस्टम में अगर हम लोग देखें तो आरबीआई जो है यहाँ पे शॉर्ट टर्म एडवांसेस को भी एक्सटेंड की है, और ये प्री अनाउंस्ड हाफ ईयर लिमिट तक है। यानी कि फुल्ली पेएबल है, 3 मंथ के अंदर जो है पूरी तरीके से इसको पे करना है। इंटरेस्ट रेट की बात करें अगर वेज एंड मीन्स एडवांसेस में, तो ये अभी चेंज किया गया है रेपो रेट के दर पे, और जो लिमिट रखा गया है इसमें ये म्यूचुअली डिसाइड किया जाता है आरबीआई के द्वारा और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कि कितना रेट रहेगा इंटरेस्ट रेट का। ओवरड्राफ्ट जो है वो भी यहाँ पे अलाउ किया गया है, तो इसकी भी इंटरेस्ट रेट जो है आपका 2% से ज़्यादा है जो भी रेपो रेट यहाँ पे रखा गया। अगर डब्ल्यूएमओ को यहाँ पे लिमिट कर दिया जाता है, और अगर डब्ल्यूएमओ की लिमिट को यहाँ पे आपका ब्रीच कर दिया जाता है, तो यहाँ पे जो भी आपका ओवरड्राफ्ट है ना वो यहाँ पे अलाउ किया जाता है, और उसकी जो रेट है वो रेपो रेट के 2% से ज़्यादा है। यहाँ पे एक्सटेंड नहीं किया जाएगा अगर 10 कंसेक्यूटिव वर्किंग डेज में इस तरीके से होगा। तो जब यहाँ पे आप देखोगे कि 75% जो लिमिट लगाया गया है वेज एंड मीन्स एडवांसेस में, ये गवर्नमेंट के द्वारा यूटिलाइज़ किया जाता है, तो आरबीआई यहाँ पे फ्रेश फ्लोटेशंस देती है मार्केट लोन का। अगर डब्ल्यूएमए स्कीम के अंदर देखें तो स्टेट गवर्नमेंट जो है, स्टेट गवर्नमेंट के लिए, तो यहाँ पे 2 टाइप का डब्ल्यूएमए है, एक स्पेशल है एक नॉर्मल है। तो स्पेशल डब्ल्यूएमए जो है ये आपका एक्सटेंड किया जाता है कोलैटरल, जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ रखा जाता है तो उसके अगेंस्ट में होता है, और ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ अगर यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रखा जाता है तो उसके अगेंस्ट में यहाँ पे स्पेशल डब्ल्यूएमए होता है। और जब ये एग्जॉस्ट कर जाता है, यानी कि स्पेशल डब्ल्यूएमए का लिमिट जो है पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है, तो स्टेट गवर्नमेंट को जो है यहाँ पे नॉर्मल डब्ल्यूएमए प्रोवाइड किया जाता है, जो कि अनसिक्योर्ड एडवांसेज होता है, बैंक रेट पे दिया जाता है। और नॉर्मल डब्ल्यूएमए की बात करें तो ये लिमिट आपका बेस्ड होता है 3 इयर्स एवरेज जो भी एनुअल इनका एक्चुअल रेवेन्यू और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है ना उस स्टेट का, उसके दर्ज पे दिया जाता है। जब कभी भी गवर्नमेंट यहाँ पे रिसॉर्ट करती है डब्ल्यूएमए को, तो ये इफेक्टिवली आपका ऐड होता है उस सिस्टम के लिक्विडिटी में भी। ओके, सिस्टम के लिक्विडिटी में भी इसको ऐड कर लिया जाता है। अब यहाँ पे बात आया है आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी का, यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी का कोलेट्रॉल के अगेंस्ट में यहाँ पे आपका स्पेशल डब्ल्यूएमओ मिलता है। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती क्या है ये देख लेते हैं। जीसी किसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है, तो जीसी का आपका ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे इशू किया जाता है, और ये सेंट्रल की जो डेट ऑब्लिगेशंस है ना उसको यहाँ पे दर्शाती है। इस तरीके की जो आपकी सिक्योरिटीज़ होती है ना ये 2 तरीके का होता है, एक तो शॉर्ट टर्म भी होती है और लॉन्ग टर्म भी होती है। शॉर्ट टर्म जो है यूजुअली क्या है, तो ये टी बिल भी कहते हैं इसको, जब यहाँ पे ओरिजिनल आपका जो मैच्योरिटी होता है 1 साल से कम तक का। लॉन्ग टर्म अगर आप देखोगे तो इसको हम लोग गवर्नमेंट बॉन्ड भी कहते हैं या फिर डेटेड सिक्योरिटीज़ भी कहते
कहते हैं, जिसकी ओरिजिनल जो मैच्योरिटी होती है ना वो 1 साल होती है या 1 साल से ज़्यादा होती है। तो 1 साल से कम वाली की मैच्योरिटी को हम लोग शॉर्ट टर्म कहते हैं, जैसे टी बिल हो गया। लॉन्ग टर्म आपका 1 साल से ज़्यादा हो गया, जैसे गवर्नमेंट बॉन्ड हो गया। इंडिया में बात करें तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो दोनों इशू करती है, यानी कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो यहाँ पे आपका सिक्योरिटीज़ है ये दोनों इशू करती है, टी बिल और बॉन्ड और डेटेड सिक्योरिटीज़ भी। और स्टेट गवर्नमेंट की बात करें तो वो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बॉन्ड इशू करती है और डेटेड सिक्योरिटीज़ इशू करती है, जिसको यहाँ पे स्टेट डेवलपमेंट लोन कहते हैं। तो जो ट्रेजरी बिल होता है ना वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर है, स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में नहीं आती है। जिसे कि यहाँ पे कैरी करती है पर्टिकुलरली नो रिस्क ऑफ डिफ़ॉल्ट, यानी कि यहाँ पे आपका कोई भी डिफ़ॉल्ट होने का रिस्क नहीं होता है, और इसको रिस्क फ्री गिल्ट एजेस इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं, जीसेक को। ओके, तो ये आपकी वेज एंड मीन्स थी, जिसमें कि इसमें आपका छोटा सा न्यूज़ था कि आरबीआई यहाँ पे जो लिमिट है वो उसको बढ़ा दी है। अब आते हैं सर्कुलर ट्रेडिंग में। सर्कुलर ट्रेडिंग कुछ इस फॉर्म का होता है, यानी कि रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि मुंबई हाई कोर्ट यहाँ पे बेल ग्रांट कर दी है उनको जो कि यहाँ पे सर्कुलर ट्रेडिंग में अरेस्ट हुए हैं और जो जीएसटी को इवेट किए हैं, यानी कि जीएसटी अभी तक फाइल नहीं किए हैं, तो उनको यहाँ पे जो है रिलीज़ कर दिया गया, बेल दे दिया गया। तो ये सर्कुलर ट्रेडिंग है क्या? सर्कुलर ट्रेडिंग में यानी कि सेलिंग और जो बाई होता है, यानी कि बेचना और ख़रीदना जो गुड्स का होता है वो भी सेल कॉर्पोरेशंस के द्वारा, और वो भी आर्टिफिशियली इन्फ्लेट होता है। तो यहाँ पे आपका कोई भी एक्चुअल चेंजेस नहीं देखने को मिलता है ओनरशिप में या फिर किसी भी गुड्स के मूवमेंट में। फॉर एग्जांपल अगर बात करें तो जैसे कंपनी ए है, यानी कि इससे आप समझिए ये आपका जो है सर्कुलर है, यहाँ पे आपकी कंपनी ए है यानी कि ट्रेड ए है। ए क्या कर रही है कि ये बी को यहाँ पे स्टॉक बेच रही है, फिर बी क्या कर रही है कि वो सी को बेच रही है, सी जो है वो डी को बेच रही है, डी जो है वो ई को बेच रही है, ई जो है वापस से ले जाकर ए को बेच दी। तो ये आपका जो है सर्कुलर ट्रेडिंग हो गया, और यहाँ पे आपका स्टॉक प्राइस होता है। ओके, तो यही आपका मीनिंग है सर्कुलर ट्रेडिंग का, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और ये आपका इलीगल है प्रोहिबिशंस ऑफ फ्रॉडुलेंट एंड अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस रेगुलेशन के अंदर, जिसको कि सेबी यहाँ पे इंट्रोड्यूस करती है। खेतन पारेख स्टॉक मार्केट स्कैम जो 1999 का था वो इस सर्कुलर ट्रेडिंग से ही रिलेटेड था, इसलिए आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं ई वे बिल सिस्टम में चेंजेस, यानी कि ई वे बिल जब जीएसटी आया है तो उसके बाद से ई वे बिल सिस्टम आई है, तो उसमें कुछ चेंजेस लाया गया है जिसको देखना ज़रूरी है। तो ये न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि रिसेंटली फाइनेंस मिनिस्टर कुछ चेंजेस यहाँ पे इंट्रोड्यूस की है, वो भी ई वे बिल सिस्टम से, जिससे कि जो जीएसटी इवेडर्स है यानी कि जो जीएसटी रिटर्न फाइल नहीं कर रहे हैं उनको यहाँ पे जो है क्रैकडाउन किया जाएगा, यानी उनको यहाँ पे देखा जाएगा। अब यहाँ पे वेरियस इंस्टेंसेस अगर हम लोग माल प्रैक्टिसेस का देखें जो कि ई वे बिल जनरेशन्स में हो रहा है। ई वे बिल जनरेशन्स आपका जब गुड को ट्रांसपोर्ट किया जाता है ना तो उस पर होता है, और जब भी गुड्स का जो वैल्यू 50,000 से ज़्यादा होता है तब यहाँ पे ई वे बिल जो है जनरेट करना होता है। तो जब यहाँ पे आपका ई वे बिल जनरेशन जो है यहाँ पे डिटेक्ट हो जाता है तो गवर्नमेंट यहाँ पे डिसाइड करती है कि वो रीवर्क करेगी कोई भी जनरेशन जो भी ई वे बिल है उसके सिस्टम के साथ, और ये ट्रांसपोर्टर्स के साथ होता है और बिजनेस के साथ होता है। अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो अप्रैल दिसंबर 2018 में 3626 केसेस थी जीएसटी इवेशंस का, यानी कि अगर ई वे बिल जनरेट होता है यानी कि यहाँ पे जीएसटी आपको भरना होगा, और यहाँ पे बहुत सारे इस तरीके का इतना केस देखा गया 3000 के अराउंड जो कि यहाँ पे जीएसटी फाइल नहीं कर रहे थे। ओके, और इसकी टोटल अमाउंट आप देखोगे तो 50,000 करोड़ यहाँ पे डिटेक्ट किया गया है। इतना इन्वॉल्वमेंट और इतना घोटाला हो रहा है यहाँ पे। इंपॉर्टेंट चेंजेस जो इंट्रोड्यूस किया गया है वो देख लेते हैं। ऑटो कैलकुलेशन होगा, यानी कि डिस्टेंस जो यहाँ पे आपका सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक है, यानी कि यहाँ से आपका गुड्स लेकर यहाँ पे अगर पहुँचाया जा रहा है तो इसके बीच में जो डिस्टेंस है उसका ऑटो कैलकुलेशन रखा जाएगा, और ये पिन कोड के बेसिस पे होगा। सेकंड है कि यहाँ पे जो जनरेशन हो रहा है ना मल्टीपल बिल का, उसको यहाँ पे ब्लॉक किया जाएगा, और ये आपका वन इनवॉइस पे डिपेंड करता है। यहाँ पे परमिट करेगी, यानी कि कोई भी एक्सटेंशन जो भी ई वे बिल की वैलिडिटी को दिखाएगा जब गुड यहाँ पे आपका ट्रांसमिट होगा या मूवमेंट होगा तब। यानी कि दो तरीके का चेंजेस देखने को मिला है। पहला तो जो है कि ऑटो कैलकुलेशन हो जाएगा कि क्या डिस्टेंस है आपका सोर्स से डेस्टिनेशन के बीच में, और दूसरा है कि जो मल्टीपल बिल यहाँ पे जनरेट हो रहा है उसको यहाँ पे ब्लॉक किया जाएगा। अब ई वे बिल के बारे में हम लोग डिटेल देख लेते हैं। ई वे बिल या फिर इलेक्ट्रॉनिक वे बिल जो है एक तरीके का डॉक्यूमेंट है जो कि आपका जीएसटी रिजिम के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको जनरेट किया जाए जब भी यहाँ पे कोई भी गुड्स को ट्रांसपोर्ट करना है या शिप करना है, जिसकी यहाँ पे जो टोटल वर्थ है वो आपको 50,000 से ज़्यादा होना चाहिए। या तो ये आपको विद इन स्टेट करना है या फिर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में करना है, कैसे भी आपको करना है, लेकिन बेसिक यहाँ पे ये है कि आपको ई वे बिल जनरेट करना है जब आपकी टोटल गुड्स का कॉस्ट जो है 50,000 से अबव होगा। और ये आपका रोल आउट किया गया था 1 अप्रैल 2018 से, जिसमें कि गुड्स की मूविंग को देखा जा रहा था एक स्टेट से दूसरे स्टेट में या फिर एक ही स्टेट में। जो फिजिकल कॉपी है ई वे बिल का वो यहाँ पे ट्रांसपोर्टर्स के साथ प्रेजेंट होना चाहिए, और पर्सन्स जो भी यहाँ पे चार्ज किए गए हैं। अगर हम लोग यहाँ पे देखें ई वे बिल को जो जनरेट किया जाता है तो कॉमन पोर्टल होना चाहिए, एक यूनिक ई वे बिल नंबर होना चाहिए जिसको ईबीएन कहते हैं, और ये आपका अवेलेबल हो सप्लायर को भी, रेसिपिएंट को भी और ट्रांसपोर्टर को भी। जो पोर्टल है वो यहाँ पे डेवलप किया जाता है आपका नेशनल
इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स के द्वारा। ओके, ये जो पोर्टल है। अब आते हैं नेक्स्ट बॉन्ड जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, म्यूनिसिपल बॉन्ड। ओके, तो रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि आरबीआई यहाँ पे अलाउ कर दी है एफपीआई को कि वो म्यूनिसिपल बॉन्ड में यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स जो है अब यहाँ पे म्यूनिसिपल बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये म्यूनिसिपल बॉन्ड है क्या, पहले ये समझते हैं। ये डेट सिक्योरिटीज़ है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा या फिर सेमी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा यहाँ पे आपका रिलीज़ किया जाता है अगर किसी को भी यहाँ पे सिविक प्रोजेक्ट में फंडिंग करना है तो। नॉर्मली ये आपका इशू किया जाता है या फिर रिडीम किया जाता है जब यहाँ पे कोई भी फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट को कैरी करते हैं तब। और यहाँ पे दो तरीके का आपका म्यूनिसिपल बॉन्ड देखने को मिलेगा। एक है कि जनरल ऑब्लिगेशन बॉन्ड जो कि यहाँ पे इशू किया जाता है, जिसके थ्रू जो सिविक एमिनिटीज़ है, यानी कि जो हमारी रोज़मर्रा की जो ज़रूरत है, जैसे कि वाटर हो गई, सैनिटेशन है, गार्बेज डिस्पोजल है, इन सबको यहाँ पे इन्हांस करने के लिए इस तरीके का जनरल ऑब्लिगेशन बिल यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाता है। दूसरी टाइप है यहाँ पे रेवेन्यू बॉन्ड जो कि इशू किया जाता है किसी भी स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए, जैसे कि यहाँ पे टॉल रोड बनाना है या फिर टॉल ब्रिज बनाना है, तो इसके लिए अगर यहाँ पे फंड वगैरह चाहिए तो रेवेन्यू बॉन्ड यहाँ पे रिलीज़ किया जाता है। बैंगलोर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वो ऐसी फर्स्ट अर्बन लोकल बॉडी है जो कि म्यूनिसिपल बॉन्ड को इंडिया में 1997 में इंट्रोड्यूस की थी। लेकिन म्यूनिसिपल बॉन्ड की ज़रूरत क्या है ये देख लेते हैं। इससे क्या होता है ना कि सबसे पहले अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अच्छी हो पाती है, यानी कि हाई पावर्ड एक्सपर्ट कमेटी अगर अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर में देखें तो वो यहाँ पे एस्टिमेट करती है कि 3 मिलियन करोड़ तक यहाँ पे ज़रूरत है जिसके थ्रू अर्बन सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। ये अल्टरनेटिव सोर्स है फाइनेंस का, यानी कि ये आपका जो है हेल्प करती है कॉर्पोरेशन जो भी फंड को रेज़ करना हो बिना किसी स्टेट ग्रांट के या फिर किसी एजेंसीज़ के, जैसे बड़ी बड़ी एजेंसीज़ होती है, वर्ल्ड बैंक यहाँ पे आपका देती है। तो इन सब के अलावा जो है अगर कहीं से आप फंड रेज कर सकते हो तो वो आपका बॉन्ड है। तीसरा है कि अट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स है, यानी यहाँ पे जो पार्टिसिपेशंस होती है लार्ज इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का, जैसे पेंशन फंड है, इंश्योरेंस कंपनीज है, तो वो यहाँ पे कम रिस्क में ये प्रोवाइड किया जाता है। ओके, अब चेंजेस देखते कि म्यूनिसिपल बॉन्ड मार्केट का इंडिया में क्या चैलेंजेस है। सबसे पहला है कि इशू करना है मल्टीपल म्यूनिसिपल बॉन्ड का, यानी कि ये रिलेटिवली लेस लिक्विड आपका इंस्ट्रूमेंट है क्योंकि यहाँ पे सेकेंडरी मार्केट की कमी देखने को मिलती है। सेकंड है कि क्रेडिट वर्दीनेस, यानी कि पहले 94 सिटीज़ जो थी वो स्मार्ट सिटी मिशंस का पार्ट था, अटल मिशन जो रिजुविनेशन अमरूट है उसका भी पार्ट था, और ये आपका रेटेड किया जाता था एजेंसीज़ के द्वारा जैसे क्रिसिल वगैरह हो गई। तो ये 94 में से 55 सिटीज़ जो है वो इन्वेस्टमेंट रेटिंग में ये पाई है, यानी कि BBB रेटिंग पाई है और इससे ऊपर भी, वाइल जो 39 स्टेट्स है उनको यहाँ पे जो रेटिंग दिया गया है वो BBB से भी कम दिया गया, यानी कि बहुत पुअर रेटिंग है। 13 जो फाइनेंस कमीशन डेटा है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट करती है कि म्यूनिसिपल टैक्स टू जीडीपी रेशियोज जो है वो यहाँ पे मेगर 0.5%, अगर इसको कंपेयर करें सेंट्रल टैक्स टू जीडीपी रेशियो से जो कि 12% है। डिपेंडेंस अगर हम लोग म्यूनिसिपल बॉन्ड्स का देखें, बॉडीज़ का देखें, तो वो फंड के लिए हो जाता है और एक्सपेक्ट किया जाता है कि यहाँ पे फ्यू बिग जो अर्बन रूरल बॉडी अर्बन लोकल बॉडीज़ जो है वो यहाँ पे बजट करेगी और अकाउंटिंग सिस्टम देखेगी ULB का, जो कि यहाँ पे इस ट्रांसपेरेंसी की यहाँ पे कमी देखने को मिलती है। साथ ही यहाँ पे आपका डिफ़ॉल्ट का भी केसेस जो है इंक्रीज़ हो पाता है और फर्दर यहाँ पे कोई भी इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी जो लॉ है ना वो यहाँ पे अप्लाई नहीं हो पाता है। अब सजेशंस यहाँ पे दिया जा रहा है कि यहाँ पे मार्केटेबिलिटी जो बॉन्ड का है ना उसको अच्छे से इंक्रीज़ करना है, जिससे कि जो EEE कैटेगरी है उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाए। यहाँ पे ज़रूरत है कि हम लोग इंकरेज करें इस्टेब्लिशमेंट जो कि बॉन्ड मार्केट में होगा। म्यूनिसिपल बॉन्ड को यहाँ पे ज़रूरत है कि वो पब्लिक सिक्योरिटीज़ का स्टेटस दे दिया जाए, जिससे कि ये एडमिसिबल हो किसी भी SLR में, जो कि SLR इन्वेस्टमेंट होती है आपकी कमर्शियल बैंक में, तो उसका भी इसमें यूज़ हो सकेगा। फर्दर अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो आपका प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का पार्ट होना चाहिए, जिससे कि जो डिमांड है म्यूनिसिपल बॉन्ड का तो वो भी यहाँ पे इंक्रीज़ हो पाएगा। इंट्रोडक्शंस होना चाहिए डेट रिकवरी और बैंक्रप्सी लॉ का, वो भी अर्बन आपका एंटिटीज़ में। स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स लेकर आना चाहिए गवर्नेंस लेवल में, जिससे कि आपका यहाँ पे इक्विप म्यूनिसिपैलिटीज़ जो है टेक्निकल और फाइनेंशियल एक्सपर्टाइज से यहाँ पे आपका जो है बेटर हो पाएगा। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट जो कि है ड्राफ्ट नेशनल अर्बन पॉलिसी फ्रेमवर्क। तो ये है क्या, इसके बारे में देख लेते हैं। जो मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स है वो यहाँ पे फर्स्ट अपनी जो नेशनल अर्बन पॉलिसी फ्रेमवर्क है उसको यहाँ पे ड्राफ्ट की है। अब देख लेते हैं कि 10 अर्बन सूत्रास क्या है, यानी कि प्रिंसिपल क्या है इसकी। सबसे पहला है कि सिटीज़ जो है यहाँ पे ह्यूमन कैपिटल की क्लस्टर्स होनी चाहिए। सेकंड है कि सिटीज़ को यहाँ पे ज़रूरत है कि सेंस ऑफ प्लेस हो, यहाँ पे कोई भी स्टैटिक मास्टर प्लान नहीं है लेकिन यहाँ पे इकोसिस्टम इन्वॉल्व है, यहाँ पे बनाना चाहिए डेंसिटी के लिए, साथ ही यहाँ पे पब्लिक स्पेस होना चाहिए जिससे कि सोशल इंटरेक्शंस यहाँ पे इंकरेज हो, मल्टी मॉडल आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट बैकबोन हो, इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी हो, फिनेंशियल यहाँ पे सेल्फ रिलायंट हो, और सिटीज़ यहाँ पे ज़रूरत है कि क्लीन आपका यूनिफाइड यहाँ पे लीडरशिप हो, और सिटीज़ जो है एक आपका रीजनल ग्रोथ का इंजन भी हो। तो ये आपका 10 अर्बन सूत्रास है जो कि इस आपके ड्राफ्ट के अंदर रखा गया।
अब कुछ बैकग्राउंड में देख लेते हैं। इंडिया जो है वो अर्बनाइज हो रही है बहुत ही फास्ट तरीके से, और वो भी लास्ट 2 डिकेड से। और यूनाइटेड नेशन वर्ल्ड अर्बनाइजेशन प्रोस्पेक्ट 2018 की रिपोर्ट के अनुसार देखें तो 34% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो अब यहाँ पे अर्बन एरिया में रहने लगी है। और इससे ये शो हो रहा है कि अर्जेंट हम लोग को ज़रूरत है कि हम लोग कंट्री की अर्बन स्ट्रैटेजी को यहाँ से फिर से देख सके। यहाँ पे हम लोग को ज़रूरत है कि हम लोग इंटरनेशनल फ्रेमवर्क बनाए, साथ ही साथ नेशनल मिशन भी बनाए, जो कि नेशनल अर्बन आपका पॉलिसी फ्रेमवर्क में इसको आउटलाइन किया गया है और इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ यहाँ पे रखा गया है। NUPF की बात करें तो ये स्ट्रक्चर्ड किया गया है 2 लाइन में। फर्स्ट है कि यहाँ पे 10 कोर फिलोसफिकल जो प्रिंसिपल है अर्बन प्लानिंग की वो रखा गया है, और साथ ही जो ये प्रिंसिपल्स है ना ये आपका फिर से अप्लाई किया गया है 10 फंक्शनल एरिया में, जो कि अर्बन स्पेस और मैनेजमेंट में है। जो फ्रेमवर्क है वो यहाँ पे रिकमेंडेशन देती है इस फंक्शनल एरियाज़ में। ओके, तो क्या क्या की चैलेंजेस है और रिकमेंडेशन है वो देख लेते हैं। फंक्शनल एरियाज़ क्या है, चैलेंजेस क्या है, रिकमेंडेशंस क्या है, ये तीनों हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो कहाँ पे काम करने की ज़रूरत है? सबसे पहला है कि सिटी को प्लान करना है। तो चैलेंजेस क्या है प्लान करने में? सबसे पहला है कि मास्टर प्लानिंग्स जो है यहाँ पे स्टैटिक बिल्ट इन्वायरमेंट होनी चाहिए, जिसमें कि आपका लार्जली डिस्कनेक्ट देखने को मिलता है। जो रैपिडली जो जल्दी चेंजिंग होती है ना सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस का, तो इसमें आपको डिस्कनेक्ट देखने को मिलता है अर्बन एरिया से। सेकेंड है कि जो मास्टर प्लान है ना वो यहाँ पे फेल हो जाती है कॉम्प्रिहेंसिव के लिए, जिससे कि आपका लिंक जो है स्पेशल और फंक्शनल एस्पेक्ट का वो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। अर्बन प्लानिंग की बात करें तो वो भी यहाँ पे मेल के साथ ज़्यादा होता है। और यहाँ पे रिकमेंडेशन ये दिया गया है जो प्लानिंग एरिया बाउंड्रीज़ है ना वो यहाँ पे अर्बन और पेरी अर्बन एरिया में इंक्लूड होना चाहिए। मास्टर प्लान जो है वो डायनेमिक होनी चाहिए। स्पेशल प्लानिंग एक्सरसाइज की बात करें तो वो पार्टिसिपेटरी होनी चाहिए। मास्टर प्लानिंग जो है वो आपको मोर एफिशिएंट होनी चाहिए, जिससे कि टेक्नोलॉजी हम लोग यूज़ करें, GIS हो, GPS हो, रिमोट सेंसिंग हो, ये सारी टेक्नोलॉजी यूज़ कर सके। सेकेंड, यहाँ पे आपका फंक्शनल एरिया है अर्बन इकॉनमी, लेकिन इसमें आपका चैलेंजेस क्या क्या है ये देख लेते हैं। चैलेंजेस है आपका कि कंजेशंस इफेक्ट देखने को मिलता है। सेकेंड है कि अर्बन डेवलपमेंट इंडिया में देखने को मिलता है। और यहाँ पे अगर आपको रिकमेंडेशंस देखें तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि सिटीज़ इंस्टेड ऑफ रिमेनिंग आइसोलेटेड सेंटर, यानी कि यहाँ पे आपका इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के सेंटर से आइसोलेट रहने पे ये जो आपकी सिटीज़ होती है ना वो वीक लिंकेज, यहाँ पे बहुत कम लिंकेज देखने को मिलता है कि नेचर और ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ बन पाता है। जो स्टेट्स है वो यहाँ पे डेवलप करेगी अपनी स्ट्रैटेजीज की किस तरीके से वो इंटीग्रेट कर पाए इनफॉर्मल सेक्टर में, और न्यू एवेन्यू जो है जॉब क्रिएशंस का ग्रीन टेक्नोलॉजीज़ में वो भी यहाँ पे एक्सप्लोर हो, इको फ्रेंडली कंस्ट्रक्शन मेथड्स हो। लार्ज सिटीज़ में देखें तो सिटी इकोनॉमिक काउंसिल्स जो है वो यहाँ पे क्लियरिंग हाउस को यहाँ पे सर्व करेगी। एक क्वार्टरली सिटी डैशबोर्ड कैप्चरिंग सिटी लेवल इन्वेस्टमेंट होना होगा यहाँ पे। ओके, तो इस तरीके का रिकमेंडेशंस किया गया है कि इस तरीके की चीज़ें होनी चाहिए। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है तो यहाँ पे जो चैलेंजेस है ड्रिंकिंग वाटर का, कि सोर्स नहीं है ड्रिंकिंग वाटर की, ग्राउंड लेवल वाटर आपका बहुत नीचे हो गया है, डिपेंडेंस है हम लोग सब सरफेस वाटर में। सैनिटेशन और सीवरेज में यहाँ पे आपका चैलेंजेस है कि यहाँ पे लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट किया जाता है, पैसे नहीं लगाए जाते गवर्नमेंट के द्वारा। साथ यहाँ पे लार्ज पार्ट जो सिटीज़ है वो यहाँ पे अभी तक कवर्ड नहीं किया गया है कि सीवरेज डिस्पोजल सिस्टम अच्छे से होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे रिकमेंडेशन की दिया गया है कि जो वैल्यू कैप्चर फाइनेंस फ्रेमवर्क है वो यहाँ पे होगा, जैसे कि टैक्स वगैरह लगाई जाएगी, प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशंस होनी चाहिए हर एक एरिया में, यहाँ पे इंटीग्रेट स्पेशल प्लान होना चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर प्लान के साथ। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपका रिकमेंड किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट जो यहाँ पे आपका एरिया है वो है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर। चैलेंजेस है टेक्निकल, प्रोफेशनल, मेडिकल, एजुकेशनल सर्विस का, और साथ ही जेंडर बेस्ड एजुकेशनल जो इनइक्वालिटी है उसकी। कल्चरल हेरिटेज देखें तो वो भी यहाँ पे यहाँ अच्छे से टेकन केयर नहीं किया जाता है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में। रिकमेंडेशन दी गई है कि डेवलप करना चाहिए जो भी यहाँ पे हम लोग को एजुकेशन सर्विस की ज़रूरत है अर्बन पुअर लोगों के लिए, प्रोग्रेसिवली यहाँ पे मूव होना चाहिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र में, जो कि सारे स्कीम्स का यहाँ पे डायरेक्ट जो है लोगों के अकाउंट में मनी आ सके। नेक्स्ट जो यहाँ पे एरिया है वो है हाउसिंग एंड अफोर्डेबिलिटी, यानी कि चैलेंजेस ये है कि लैंड की ज़मीन की बहुत ज़्यादा कमी है, ज़मीन की क्लियरेंस भी आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा डिले हो जाए। यहाँ पे आपका रिकमेंडेशन दिया गया कि नेशनल हाउसिंग स्टॉक जो है वो यहाँ पे बनाना चाहिए NUP के फ्रेमवर्क के अंडर में, और इंक्लूसिवली जो है यहाँ पे जोनिंग होनी चाहिए, साथ ही साथ कन्वर्ट करना चाहिए जो भी ऑक्यूपाइड पब्लिक लैंड है उसको यहाँ पे सोशल रेंट में पब्लिक कन्वर्ट करना चाहिए। वहीं अगर देखें तो ट्रांसपोर्टेशन एंड मोबिलिटी है, इसमें आपका चैलेंजेस है कि ट्रैफिक कंजेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, कॉम्प्रिहेंसिव जो पार्किंग पॉलिसी है उसकी बहुत ज़्यादा कमी है। यहाँ पर रिकमेंडेशन दिया जा रहा है कि कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रीट वेंडिंग पॉलिसी होनी चाहिए। पब्लिक बस ऑपरेट्स जो है वो यहाँ पे इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम को इंट्रोड्यूस करें। जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको यहाँ बता रही हूँ। अर्बन फाइनेंस एक एरिया है जहाँ पे चैलेंजेस है कि इकोनॉमिक और फाइनेंस एक्सपर्टाइज जो है वो अनअवेलेबल है, पुअर पेइंग कैपेसिटीज़ है। साथ ही यहाँ पे आपका बताया जा रहा है, रिकमेंडेशन दिया जा रहा है कि लोकल बॉडीज़ फाइनेंस लिस्ट होना चाहिए, साथ ही साथ आपका जो अर्बन लिस्ट और स्टेट लिस्ट के साथ होना चाहिए। उसके बाद अर्बन गवर्नेंस की बात करें तो यहाँ पे जो आपका चैलेंजेस दिया गया है वो है कि यहाँ पे फंक्शंस बहुत ज़्यादा फ्रेगमेंट्स हैं। मोस्ट ऑफ द जो अर्बन लोकल बॉडीज़ है वो अंडर स्टाफ्ड है।
अगर यहाँ पे हम लोग चैलेंज रिकमेंडेशन की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी रोल्स को जो है कॉडिफाई किया गया है सारे फंक्शनरीज़ में। डिजिटली अनेबल यहाँ पे सोशल ऑडिट होना चाहिए। अर्बनाइजेशन और इंफॉर्मेशन सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे जो चैलेंजेस है कि एम्पेरिकल डेटा की बहुत ज़्यादा कमी होती है, टाउन हो, स्टेट हो या नेशनल लेवल हो, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कमी है हमारे यहाँ अपडेटेड डेटा की। रिकमेंडेशन दिया जा रहा है कि सिटीज़ को यहाँ पे ज़रूरत है कि वो इंटीग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर बनाएं। साथ ही स्मार्ट इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड भी होना चाहिए, स्मार्ट मीटरिंग भी होनी चाहिए। और इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे चैलेंजेस है कि इंडिया के सिटीज़ जो है वो वर्स्ट अफेक्टेड है इन टर्म्स ऑफ एयर पॉल्यूशन, यानी कि 20 में से 14 स्टेट जो है हमारी इंडिया की है जो कि वर्स्ट कंडीशंस देखने को मिल रही है। रिकमेंडेशन दिया जा रहा है कि एक प्लान होना चाहिए और अच्छे से इंप्लीमेंट करें हम लोग नेशनल और स्टेट लेवल डिजास्टर प्लान को डेवलप करें, जो भी यहाँ पे अर्बन वाटर मैनेजमेंट प्लान है, और प्रॉम्प्ट करें एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसिपल जो कि वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स में होना चाहिए। ओके, तो काफ़ी अच्छी थी वो, आपको पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ फंक्शनरीज एरिया है, क्या क्या चैलेंजेस है और क्या क्या रिकमेंडेशंस दी गई है, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक में जो कि अनदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है एशियान टी अलायंस। यानी कि एशियान टी अलायंस में आप देखोगे कि यहाँ पे यूनियन है 5 टी ग्रोइंग और कंज्यूमिंग कंट्रीज़ का, जो कि यहाँ पे लॉन्च किया गया था चाइना में। अब कुछ डिटेल देख लेते हैं। ये जो अलायंस है ना, ये आपका यहाँ पे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन करके आया है, जो कि दिसंबर 2018 में साइन किया गया है, और वो भी इंडियन टी एसोसिएशन और चाइना टी मार्केटिंग एसोसिएशन के बीच में। पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज़ यहाँ पे 5 हैं, यानी इंडिया तो है ही, क्योंकि इंडिया में आपको दार्जिलिंग वाली एरिया और यहाँ पे आपका केरल वाला या कर्नाटक वाला एरिया आप देख लीजिए, यहाँ पे टी का कॉफ़ी का बहुत ज़्यादा ग्रो होता है, बट इट इज़ बेसिकली अबाउट द टी। सो चाइना में भी टी की ग्रोइंग आपका जो ग्रोइंग है वो बहुत ज़्यादा होता है, कंजप्शंस इंडिया में बहुत ज़्यादा होता है। इंडोनेशिया है, श्रीलंका है और जापान है, ये 5 कंट्री है जो कि मिलकर आई है और एशियन टी अलायंस यहाँ पे बनाई है। उसके बाद यहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशंस अगर हम लोग टी के लिए देख ले तो टेम्परेचर यहाँ पे 21 से 29 डिग्री सेल्सियस तक चाहिए। लोएस्ट टेम्परेचर अगर देखें तो ये आपको 16 डिग्री सेल्सियस है। रेनफॉल की बात करें तो 150 से 250 यहाँ पे सेंटीमीटर चाहिए। सॉइल की बात करें तो सॉइल में यहाँ पे आपका जो है माउंटेन सॉइल होने चाहिए और इसमें लाइम और आयरन होनी चाहिए, और साथ ही साथ इस सॉइल में आपका ह्यूमस ज़्यादा से ज़्यादा हो। लैंड की बात करें तो टी कल्टिवेशंस को यहाँ पे वेल ट्रेंड लैंड की ज़रूरत है। और इंडिया टी अगर इंडस्ट्री देखें तो यहाँ पे अगर 2018 की देखें तो इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टी की चाइना के बाद। इंडिया यहाँ पे 4th है इन टर्म्स ऑफ टी एक्सपोर्ट, यानी कि जो हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं कि केनिया, चाइना और श्रीलंका के बाद हमारी चौथी नंबर है। इंडिया जो है वर्ल्ड की लार्जेस्ट कंज्यूमर है टी की, और जो मेन टी ग्रोइंग रीजन है वो नॉर्थ ईस्ट है, यानी कि यहाँ पे आसाम में और नॉर्थ बंगाल यानी कि दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में, और साथ ही यहाँ पे नीलगिरी एरिया जो कि साउथ इंडिया में देखने को मिलेगा। तो ये 3 एरिया है हमारे इंडिया में जहाँ पे टी की ग्रोइंग बहुत ज़्यादा होती है। ओके, तो गाइस हम लोग इस तरीके से इकोनॉमिकल लेसन को कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट हम लोग सिक्योरिटीज़ देखेंगे आगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मुझे यहीं पे दिख गया है कि आफ्सा के बारे में है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है सिक्योरिटी में। सिक्योरिटी आपका पेपर है, तो प्लीज़ ये सारी चीज़ें आप लोग देखिए। विजन आईएएस में आपको हर एक टॉपिक का अलग से मिल जाता है, तो अगर आप मेंस लिखने जा रहे हो, कहीं पे भी अटक रहे हो, तो विजन आईएएस की मैगजीन्स खोल कर आप एक बार पॉइंट को एक जगह इकट्ठा करके आप फिर से मेंस लिखना स्टार्ट कीजिए, मीन्स उसी टॉपिक में, सिक्योरिटी टॉपिक्स में, तो आप खुद को ना एक सेफ जोन में पाओगे और आपको पता चलेगा कि नंबर ऑफ पॉइंट्स आपके पास जो इंक्लूड करने के लिए आंसर मेंस में बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए मैं इस टोटली मैं रिलायबल हूँ इस विजन आईएएस मैगजीन में, और इस समय भी मैं आपके लिए इसलिए लेकर आ रही हूँ क्योंकि आपकी मेंस की प्रिपरेशन अच्छी से हो पाए। ओके, तो गाइस ये रही इस लेसन के एंड। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर फिर भी कोई डाउट करे, सजेशन है, तो यू कैन कमेंट मी। और हाँ, अगर जो भी बच्चे यहाँ पे मेंस 2019 के यहाँ पे मेंस देने वाले हैं, तो वो मेरी अनअकैडमी में अभी इनसाइट की क्वेश्चंस मैं वहाँ पे प्रैक्टिस करा रही हूँ, तो वहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। मैं दिन में क्वेश्चंस दे देती हूँ और इवनिंग में उसके आंसर दे देती हूँ विद डिटेल एक्सप्लेनेशंस कि एक क्वेश्चंस में आपको क्या, कैसे और किस तरीके से आपको एक आंसर फ्रेम करना है और क्या लिखना चाहिए आपके आंसर में, मैं सब कुछ देती हूँ। GS 1 से लेकर GS 4 तक मैं वहाँ पे सारी क्वेश्चंस को यहाँ पे लेकर चल रही हूँ, और इनसाइट की है क्योंकि इनसाइट की क्वेश्चंस की जो स्टैंडर्ड होती है ना, वो UPSC के क्वेश्चंस को बराबर मैच करती है। ओके, तो आप लोग वहाँ पर भी मुझे फॉलो करके वो लेसन्स भी आप लोग इन्जॉय कर सकते हो, प्रैक्टिस आप अपनी और अच्छे से बूस्ट कर सकते हो। सो थैंक यू।